देखो, अब आप भी इस तरह के नरम, मुलायम और रुमाली रोटी बना सकते हैं और इसे बनाना बिल्कुल आसान है। इसे बनाने के लिए 300 ग्राम आटे में 3 ग्राम नमक डालें। फिर आधे हिस्से में 100 ग्राम उबला हुआ पानी और आधे हिस्से में 90 ग्राम ठंडा पानी डालकर इसे टुकड़ों में मिलाएं। फिर हाथों से गूंथकर चिकना आटा बना लेंगे। अब इसे हाथों से लंबाकर 8 बराबर भागों में बांट लेना है। फिर लोई को गोल करके उन्हें प्लास्टिक से ढककर 5 मिनट के लिए आराम करने दें। आराम के बाद इसे हाथों से थपथपाकर ऊपर थोड़ा तेल स्प्रे करके एक के ऊपर दूसरा रखकर चारों तरफ से सील कर देना है। अब बेलन से हल्का हल्का दबाकर इसे पतला बेल लेना है। अब गरम कढ़ाई में आस्ते से रखकर ढक देना है। फिर इसे पलटीकर अलग अलग करके दोनों साइड से सेक लेना है। ऐसी ही और शानदार रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।